अरे आप में से मेरे असली पापा कौन हो? बेटा मैं तेरा असली पापा हूँ। नहीं बेटा, मैं तेरा असली पुलिस पापा हूँ। ओए नकली पुलिस, चल निकल यहाँ से। चल बेटा हम घर चलते हैं। अबे साले नकली पुलिस रुक जा। चिंटू बेटा मैं तेरा असली पुलिस पापा हूँ। ये देख मेरे पास गन है। मैं अभी पता लगाता हूँ। लेकिन इसको देने से पहले दोस्तों, आप भी आपका पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट में आई लव पापा लिख देना। और अगर नहीं करते हो तो मैं समझ जाऊंगा तुम तुम्हारे पापा से प्यार नहीं करते हो।